डीके के बहकाने के बाद विजय गया विराट से मिलने। हाय, मैं तुम्हें आखिरी बार समझाने आया हूँ, आ जाओ हमारे साथ, हमसे हाथ मिला लो। नहीं विराट, ऐसा कभी नहीं होगा। भाई देखो मेरे पास क्या है, मेरे पास ये है, वो है, वो है और वो भी है। क्या है तुम्हें? हाय, मेरे पास माँ, मास्क, तो मास्क तो मेरे पास भी है। यही तो मैं तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूँ भाई, मास्क की ताकत तुम्हें मरने नहीं देगी और टीके तुम्हें जिंदा नहीं करेगा। यही बात है, मरो भाई। महीनों की तकरार के बाद भी इस लड़ाई का कोई नतीजा नहीं निकल रहा, क्योंकि विजय और विराट की शक्तियां बराबर हैं। और इस महायुद्ध के तुरंत बाद विराट भागता हुआ डीके के पास गया। डीके, डीके उसे नहीं हरा पाया, मैं नहीं हरा पाया उसे। क्यों? क्योंकि हम दोनों में बराबर शक्ति है, उसने मेरी चादर भी फाड़ दी। मैं तुम्हें और ज्यादा ताकतवर बना सकता हूँ, लेकिन उसके लिए तुम्हें अपना मास्क मुझे देना पड़ेगा। डीके को अपना मास्क सौंपने के बाद विराट इस सोच में पड़ गया, आखिर डीके का असली मकसद क्या है। तभी वह डीके के लैब में पाता है कि उसके मास्क की सभी शक्तियां डीके के सुपर कंप्यूटर में ट्रांसफर हो रही हैं। उससे अब एहसास होता है कि उसे एक मोहरा बना के इस्तेमाल किया जा रहा था। अपनी गलती का एहसास होते ही मास्क का अपने कब्जे में कर चल देता है विराट अपने भाई विजय की शरण में। भैया, उन्होंने मेरी शक्तियों को गलत उपयोग किया है। कैसे? डीके बहुत जल्दी इस दुनिया पे कब्जा करने वाला है, बहुत अनर्थ होने वाला है। भैया बचा लो, बचा लो सबको। तो फिर हमें क्या करना चाहिए? ओ! तुम दोनों आग, 5 मिनट में सारी दुनिया ऐसे खत्म हो जाएगी। ज्ञान विज्ञान अटैक देम। भाई, जा तू से रोक, वरना वो नेगेटिव एनर्जी का बटन दबाकर दुनिया को नाश कर देगा। अब कहाँ जाएगा तू? भाई ये क्या हो गया भाई? भाई इतना खून, भाई मेरे पापा गड़ा भर चुका है। नहीं भाई ऐसा मत बोलो भाई, अब मेरा मरने का समय आ गया। नहीं भाई, ये लो। ये क्या है भाई? अब इस दुनिया का सारे भार तुम्हारे कंधों पे। भाई मैं अकेला क्या करूंगा तुम्हारे बिना? भाई इस पापियों की दुनिया मुझे अकेला छोड़ के मत जाओ भाई। नहीं नहीं भाई, मैं नहीं रुक सकता, पब्लिक बोर हो चुकी है और हमारी टाइम लिमिट भी खत्म हो रही है। विराट की शक्तियों से परिपूर्ण होकर अब बन चुका है विजय सर्वशक्तिमान, और दुनिया के दरिंदों पर अब कहर बन के टूटेगा विजय। Is good to have all.